अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इरशाद अहमद डोगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग 41 से। आज हम आपको दिखाएंगे सीलिंग फ़ैन के बारे में कि हम जो इसको सीलिंग फ़ैन का स्टेटर और ये कवर है, इसे हम किस तरह फिट करते हैं और किस तरह इसे लगाते हैं, और आपको दिखाएंगे और बताएंगे भी कि हम आपको किस तरह इसे फिट करके दिखाते हैं। ये हम आपको दिखाते हैं और बताते हैं। हमारी वीडियो को देखा करें और हमारी वीडियो को लाइक किया करें। कोशिश करते हैं कि हम आप तक जो बिल्कुल इंफॉर्मेशन है सही सही पहुँचाएँ, और जो हम काम करें अपनी वर्कशॉप में आप तक उसकी वीडियो बना कर भेजें। ये हमारा एक मकसद है और ये एक हमारा एक पैगाम है कि जो भी स्टूडेंट होगा वो हमारी वीडियो देखेगा, इंशाल्लाह ताला उसे हमसे कोई ना कोई काम सीखने के लिए मिलेगा अल्लाह के फजल करम से। अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाजमी सब्सक्राइब करें, इसी में आप ही का फ़ायदा है, क्योंकि हमारी जो वीडियो नहीं आएगी वो आप तक पहुँचते। तो देखिए, अब हम आपको दिखाते हैं और समझाते हैं। ये हमने इसके बैरिंग चेक किए, और हमने इसे ये पाइप रखा और ऐसे ये हमने ऊपर वाला कवर लगा दिया है। अब जब हमने सीलिंग फैन ये ओपन किया था, ये निशान लगाए थे, ये खोला इसलिए था कि इसकी जो ये कॉइल है रिवाइंड किया है हमने, रिवाइंड किया है और इस स्टेटर को दोबारा फिट कर। ये देखें, ये हमने निशान लगाया है और यहाँ पे भी हमने एक निशान लगाया है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। इसी निशान पे हमने इसे, और एक और बात, आप इससे लगाने से पहले ये भी लगा सकते हो, पहले भी लगा सकते हो और बाद में भी लगा सकते हो। पहले लगाने से ये होगा कि आपका ये टाइट हो जाएगा, बाद में भी आप लगा सकते हो, अगर आपको ये तजुर्बा है बाद में भी आप टाइट कर सकते हो। अगर ये देखें, अच्छी तरह टाइट कर देना। जो एक इसमें लॉक होता है ये, वो लगा देना। लॉक लगा दिया और ये पेच होता है, ये टाइट कर देना। अच्छी तरह टाइट करना कि यहाँ से आपका फैन खुल ना जाए। और जो हमने निशान लगाए हुए थे ये देखिए निशान, और ये निशान ये हमने बिल्कुल बराबर रखने हैं। बराबर रखने से ये होगा कि हम आसानी से इसे फिट कर देंगे, क्योंकि जब हमने खोला तो इसके निशान लगा दिए थे, और इसके निशान लगाने से ये हमारी जो फिटिंग है, जिस तरह हमने इसे ओपन किया था उसी तरह दोबारा फिट हो जाएगी। ये देखिए, ये चेक करें, ये हमने उसी तरह इसको निशान लगा दिया।
हल्की सी चोट लगानी है आपने, ज़्यादा नहीं लगाने की कवर टूट जाए। ज़्यादा तो थोड़ी से ज़्यादा नहीं मारना है, हल्का हल्का चोट लगानी है कि ये टूट ना जाए। अब हम इसको यहाँ पे रख के इसे आप किसी इसका रखेंगे, ये कवर में टूट जाए, हल्की सी चोट लगा हल्का सा, और देखेंगे यहाँ से आप इस कवर आपका बैठ गया है। तो आपको ये हम दिखा रहे हैं और बता भी रहे हैं कि आप ये किस तरह काम कर सकते हो। ये पेज हम ऐड कर लेंगे तो हमारा बिल्कुल पंखा फ्री हो गया। ये आप देखो, हल्की सी आवाज़ है। तो अब हमने देखना कि शॉर्ट इसकी क्या, हमारा जो पंखा है हमने फिट किया है, कहीं चोट लगाने से शॉर्ट तो नहीं होगा। ये हमारी रनिंग है, रेड वाली, और ब्लैक वाली जो हमारी स्टार्टिंग है। ये हमने अब क्या करना है, इसे रेड और ब्लैक को आपस में कॉमन कर देना। कॉमन करने के बाद हमने जो रनिंग यहाँ पे लगा देनी है और स्टार्टिंग एक दूसरी साइड पे लगा देनी कैपेसिटर। आपने भी इसी तरह लगानी है, तो आपको कनेक्शन भी पता चल जाएगा और इसकी फिटिंग भी पता चल जाएगी। अब हम आपको दिखाएंगे कि ये देखिए, इस पे चक्कर चेक करते हैं। ये चक्कर हमारे उल्टे हैं, इसके चक्कर अब हमने सीधे किस तरह करना है। आप इसको रनिंग को भी चेंज कर सकते हो और स्टार्टिंग को भी चेंज कर सकते हो। हम अब इसकी रनिंग को चेंज करेंगे, चक्कर चेंज करने के लिए हमने ये रनिंग चेंज कर दी। आप रनिंग को भी लूप चेंज कर सकते हो और स्टार्टिंग से भी आप चेंज कर सकते हो, जिससे आपको आसान लगे। ये देखो, हम चेक करेंगे इसके चक्कर। ये अब हमारे चक्कर इसके सीलिंग फैन पे सही चक्कर हो रहे हैं, और इसकी शार्टेज वगैरह भी चेक करते हैं कि ये शार्ट तो नहीं, ये शार्ट भी नहीं है। और इसका जो हमने इसका जो पाइप हमने खोला था, ये हमने टाइट कर देना इसी तरह। और यहाँ से हमने इसकी जो पेन है वो भी निकाल ली थी, इसकी पेन लगा देनी है। शोर बहुत है क्योंकि गाड़ियाँ वगैरह हैं, रिक्शा बाहर रोड पर। आपको आवाज़ मेरी समझ आए तो बताना, आपको जो मैं समझा रहा हूँ वो आपको समझ आ रही है कि नहीं आ रही।
ये देखें, ये जो लॉक है इसमें हमने लगा दिया। ये लॉक हमारा छोटा है, इसकी जगह पे हम जरा बड़े वाला लॉक लगाएंगे। ये लॉक तो नहीं मिला, ये है कील है, ये हमने लॉक की जगह पे लगा देना है। और इसे अच्छी तरह टाइट कर देने के आपको दिखा दूँगा। और ये हमारा कनेक्टर है, इस पर आप इसके कनेक्शन लगा सकते हो। हाँ जी, पक्का वेट कर रहे हैं। कनेक्टर पे आपने हमने इसके कनेक्शन लगाए हुए कनेक्टर इसके ऊपर ये आपने इस तरह तार में डाली और आपने टेस्ट इस तरह लगा देना। अच्छी तरह से कर लेना है। स्लीव जो हमारी है थोड़ा छोटी है, इससे बड़ी स्लीव लगेगी। अगर आपके पास स्लीव बड़ी नहीं है तो आप इस पर टेप लगा सकते हैं।
ये हमारा कनेक्टर लगा हुआ है। कनेक्टर में हमने कुछ कनेक्शन कर देना है। और ये मेन कनेक्शन है, यहाँ पे हमने ये भी कनेक्ट कर दिया। कनेक्टर पे कनेक्शन लगाते वक्त आपने ख्याल रखना कि इसकी तार जो कोई बाहर ना रहे। ये देखो मैंने कनेक्टर पे कनेक्शन लगा दिए हैं। तो आपने अच्छी तरह कनेक्शन लगाना है। ये अब हमने यहाँ पे इस कवर में अब हमने इसे डाल देना है। हो सके तो उसके ऊपर टेप थोड़ी सी कर दें। के बाहर ना निकले ना हिले जुले ना। ऊपर कवर लगा देना, पेज ऊपर लगा देना। पेज को अच्छी तरह मैं नीचे वाला भी अच्छी तरह टाइट कर दिया, ये भी अच्छी तरह टाइट कर देना। और अब हम आपको इसे चेक करके दिखाते हैं। लगा दिया कनेक्शन करेंगे। और इसको चलाएं। ये देखिए हमारा फैन बिल्कुल तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह। और स्टार्ट वगैरह भी आपने पहले चेक कर लेनी है। हमारा पंखा बिल्कुल ठीक है, स्टार्ट हो गया। ये हमारा पंखा तैयार हो गया। ये इसका जो कवर है नीचे लगा होता है जो आपने टाइट कर दें। ये देखिए हमारा पंखा अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं हमारा पंखा तैयार है। अब इसे लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। हम अगर आपने हमारा चैनल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग 41 अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ये सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके तो हमारी जो भी नई वीडियो आप तक पहुँचे। हमें अपनी दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।